बदलते मौसम में आपके डॉग को खांसी होने ही होने वाली है और वो इस तरह से करेगा जैसे उसके मुंह से झाग निकल रही हो और पूरा दिन खांसता रहेगा। ऐसे में आपको क्या करना है, गैस में 2 कप पानी चढ़ाना है, उसमें 7 से 8 तुलसी के पत्ते जो है वो तोड़कर डालने हैं। आपको काली मिर्च डालनी है, थोड़ी सी अजवाइन डालनी है और अदरक घिस के डालनी है। इन सबको आपको 2 कप पानी को तब तक पकाना है जब तक वो 1 कप या आधा कप ना हो जाए। जैसे ही वो आधा कप हो जाए उसमें 1 चम्मच जो है वो शहद मिलाना है और अपने डॉग को दिन में 3 बार उसको 2-2 चम्मच 3-3 चम्मच करके उसे पिलाना है। आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। और इसके साथ साथ लॉगी कफ नाम का एक सिरप आता है, ये लेके आना है। अगर छोटा डॉग है तो 3 ml पिलाना और बड़ा डॉग है तो उसे 5 से 7 ml जो है दिन में 2 बार देना।